बिलासपुर से रायपुर की ओर चल रही पैसेंजर ट्रेनों में सफ़र कर रहे हैं रेल के खाली डब्बे। आपको बता दें कि संक्रमण के बढ़ते मामलों और यात्रियों की घटती संख्या को देखते हुए रेलवे का परिचालन सही नहीं हो पा रहा है। लेकिन कोविड की दूसरी लहर के आने के बाद ट्रेनों की चाल गड़बड़ाने लगी, यात्रियों की संख्या में कमी आने लगी, यात्री यात्रा करने से डरने लगे हैं। ऐसे में यात्रियों की कमी होने पर ट्रेनों का चलना रेलवे को भारी नुकसान साबित हो रहा था, जिसके वजह से रेलवे बोर्ड के द्वारा ट्रेनों का परिचालन रद्द करने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। आप देख रहे हैं RGH24 न्यूज़ पर ईश्वर भारवानी की खास रिपोर्ट।